गाइस गुड मॉर्निंग। कैसे आप लोग? बताओ आप कैसे होंगे। गाइस आज आपका भाई जा रहा है बाइक सर्विसिंग कराने, क्योंकि बाइक अभी 700 के ऊपर रोड चल चुकी है। ये देखो अपनी बाइक रही, ये देखो अपनी बाइक रही, जैसे मेरा हेलमेट है। और अभी 700 तक ज़्यादा चल चुकी है, 700 तक चल चुकी है। सर्विसिंग नहीं कराया था, तो इसलिए आज जा रहे हैं सर्विसिंग। सुबह थोड़ा बहुत ज़्यादा हो जाएगा तो अच्छा नहीं रहेगा। अब दिखाते हैं आपको कितना हो गया। देखिए 711 किलोमीटर हो गया। अभी देखिए वो भी मान रहा है, तो भी आप सर्विसिंग करा देते हैं इसको। ये भी मैं इसको सर्विसिंग में ले जाता हूँ। सबसे पहले हमको जाना पड़ेगा एक सेंटर में जाके पैसा निकालना, सर्विसिंग कराएंगे। अभी देखिए मैंने अपने फ़ोन को ब्लूटूथ सेट कर लिया है, तो इसको ऐसे लगा लेते हैं। अब आराम से निकलेंगे इधर से। और ये रही अपनी बाइक। अभी चलते हैं थोड़ा एटीएम को पैसे निकालने का है, क्योंकि अभी ट्रेन में पैसे नहीं है, तो एटीएम में जाके पैसे निकालेंगे। फिर एजेंसी में जाना है, एजेंसी में जाके सर्विसिंग कराएंगे, क्योंकि पहला सर्विस है ना, पहला सर्विस सोच रहे हैं एजेंसी में करवाने के लिए। बाइक पर आप लोग बताना जरूर कि मेरा ब्लॉग आप लोग कैसा लगता है। अच्छा लगता है तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करना, सब्सक्राइब कर लेना। क्या है जाना ये मैं जाना नहीं पा रहा हूँ, सोचता हूँ कहीं पकड़ में जाऊँ, इसलिए नहीं जाता हूँ। कहीं निकल जाता हूँ, सोचता हूँ कहीं पकड़ में ले कोई। तो ये आ गए हम एटीएम पर। कहाँ गया कार्ड मेरा? ये रहा मेरा पेटीएम का कार्ड। चलिए मैं पासवर्ड डाल देता हूँ। विड्रॉल ये हो जाए क्रेडिट। हाँ तो आने वाला है मेरा पैसा। ये रहा मेरा पैसा, आ गया 1000 रुपया। तो अभी हम यहाँ से निकलेंगे यार, गर्मी बहुत हो रखी है। तो फाइनली हमारा पैसा निकल गया गाइस। यार गर्मी इतनी हो रखी है ना, पूछो मत। सोचते हैं कि अंदर का कांच बंद कर ले हेलमेट का, लेकिन कांच भी नहीं बंद कर पाते हैं। तो अभी चलो यहाँ से निकलते हैं। कराएंगे बाइक की, लेकिन मज़ा नहीं आ रहा है ऐसे चलाने में। बाइक काम नहीं कर रहा है, तो अभी फिलहाल टाइम पे हम ब्लूटूथ से, जो ब्लूटूथ आता है बंद वाला, तो उससे काम चला रहे हैं। हमारी आवाज़ ज़्यादा क्लियर नहीं आती होगी, तो उसके लिए मैं बना रखेंगे, तो हम धीरे धीरे सब कुछ कर लेंगे। ये हम अंदर घुसा देते हैं बाइक को, घुसा देते हैं थोड़ा सा इधर।
गाइस मुझे एजेंसी वालों ने पैदल कर दिया यार, क्या करें। अभी तो खाली हेलमेट लेके जा रहे हैं, बस हो गया, क्योंकि पैदल अभी जाएंगे ना पड़ेगा। तो बोल रहे हैं कि शाम को बाइक मिलेगी। अभी तो बोले कि अभी मतलब रसीद काट के दे दिए हैं, बोले जब फोन आएगा तब आके बाइक ले जाना। तो अभी इसको पैदल ही जाना पड़ेगा। धूप बहुत हो रखी है यार, क्या करें। आके फंस गया। मैं तो सोच रहा था दुकान की करवा लूँ, लेकिन क्या है कि ना दुकान पे अच्छे से पहला सर्विसिंग था, तो इसलिए सोचा कंपनी में ही रहने देता हूँ, दुकान में नहीं करता हूँ। तो यहाँ आके तो मैं फंस गया। इससे अच्छा तो दुकान पे भी बेटर रहता, 100-150 रुपया एक्स्ट्रा लेते, लेकिन सामने सब कुछ कर देते। यहाँ पे तो ज़्यादा कुछ खास मुझे अच्छा नहीं लग रहा है। बाइक में भी छोड़ के जाना पड़ रहा है, तो पैदल इतना दूर यार कैसे जाएंगे, इतना ज़्यादा दूर तो है, समझ नहीं आ रहा है क्या करें। तो चलिए आज का ब्लॉग मैं यहीं बंद करता हूँ, क्योंकि धूप भी बहुत ज़्यादा मुझे लग रही है। यहाँ से निकलता हूँ मैं ऑटो में बैठ के। और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, और चैनल पर भी नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। बाय बाय दोस्तों।